हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे। आज हम एक और नई न्यूज़ लेकर आपके सामने आए हैं, जो कि आने वाली राजस्थान सरकार से, जो कि अभी हाल ही में एक खांसी की दवा से जो पेशेंट बच्चा जो एक्सपायर हो गया, उसके बाद में बहुत सारे डॉक्टर बीमार हो गए। और भी बीमारी उस दवा को, और भी मरीजों में उस दवा को लेने के बाद में गंभीर प्रभाव देखने को मिले हैं। इस स्थिति को देखते हुए राजस्थान सरकार ने ये जो दवा है उसको बैन कर दिया गया है, और डॉक्टरों और सभी को नोटिस दिया गया है कि ये दवा का उपयोग ना करें। तो इसके लिए राजस्थान सरकार ने एक विज्ञप्ति जारी की है, जो कि आप देख सकते हैं। दो दो अक्टूबर 2025 को जारी हुआ है। इसमें जो लिखा हुआ है, राज्य सरकार के कुछ जिलों में डेक्सामेथासोन खांसी युक्त दवा का सेवन से बच्चों में गंभीर दुष्प्रभाव मृत्यु मामले सामने हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, जो भी बच्चों में जो डेथ देखने को मिली और काफ़ी और भी लोग बीमार हुए हैं, उन सभी को देखते हुए राजस्थान सरकार ने इस दवा को बैन कर दिया गया है, और डॉक्टरों को सलाह दी गई है कि इस दवा का उपयोग यथासंभव ना करें, और 4 वर्ष से जो कम बच्चे हैं उसको ये दवा नहीं देनी है। बच्चों में खांसी के कारण पहचान कर उपयुक्त उपचार करें। डॉक्टरों को सलाह दी गई है कि इस खांसी बच्चों में क्यों हो रही है, इसका अच्छे से पता करके इसके अलावा जो दूसरी खांसी की दवाइयाँ आती हैं उसका उपयोग करें, ना कि इस दवा का। और साथ ही सरकार ने ये कहा है कि डेक्सामेथासोन देते समय परिजनों को दुष्प्रभाव और सुरक्षित खुराक की जानकारी दें। जी हाँ, तो कई बार क्या होता है कि खांसी ठीक नहीं होने के कारण अटेंडर हैं जो दवा की ज़्यादा डोज दे देते हैं, तो उससे भी क्या है, बच्चों में ये सब चीज़ें देखने को मिलती है। तो अटेंडर को भी ध्यान देना है, परिजनों को भी, कि जितनी डॉक्टर दवा लिखे उतनी ही दवा देनी, ये ही नहीं बाकी सभी खांसी की दवाई या कोई सी दवा हो, जितनी डॉक्टर दवाई लिखे उतनी ही देनी है। फार्मासिस्ट है तो भी जो है, सरकार ने एक नोटिफिकेशन लिखा है इसके अंदर कि बिना चिकित्सीय पर्ची के डेक्सामेथासोन का वितरण ना करें। हाँ, तो बिना डॉक्टर की पर्ची के इस खांसी की दवा का देना बैन कर दिया गया है, जब तक कि डॉक्टर की पर्ची ना हो। और अभिभावकों को भी इस सावधानी दुष्प्रभाव के बारे में जानकारी दें। ये आशा को बताया गया है, जो आशा बहन जी हैं गांव में, उसको बोला गया है कि आप घर घर जाके संपर्क करें, और सर्दी खांसी जुकाम बुखार के लक्षण पाए जाते हैं तो तुरंत चिकित्सक की सलाह लेने की बोलें। घर पर दवा ना लें, बिना डॉक्टर की परमिशन के या बिना डॉक्टर के दिखाए कोई भी खांसी की दवा बच्चों को ना दें। तो ये थी न्यूज़। ऐसे ही न्यूज़ पाने के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। देख सकते हैं, 4 वर्ष का आयु से कम बच्चों को डेक्सामेथासोन दवा न दें। ये है आमजन हेतु जो लिखा गया है इसमें। बच्चों को ये दवा केवल पंजीकृत चिकित्सक की सलाह से ही दें। दवा की खुराक में अधिक मात्रा में ना दें, जो मैं पहले बता चुका हूँ सब कुछ। और कुछ भी दवा से बेहोशी, सुस्ती या उल्टी, सांस लेने में दिक्कत हो तो तुरंत 104 या 108 पे संपर्क करें, और बच्चों को या जो भी पेशेंट हो उसको तुरंत हॉस्पिटल में एडमिट कराएँ। और साथ में ये बताया कि दवा को हमेशा बच्चों से दूर रखनी है। कोई भी दवाई हो, ये ही नहीं, कोई भी दवा हो, बच्चे को हमेशा इससे बच्चों से दूर रखना है। ओके दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।